हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में अगर हेडफोन अगर सिंबल बन के आ जाए, अगर आपका आवाज़ यूट्यूब का बाहर ना आए तो उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इस तरीके का जो है प्रॉब्लम हर एक फ़ोन में लगभग लगभग आ जाता है। इसको कैसे ठीक करना है, कुछ नहीं लगाना, इसमें सब कुछ मतलब एकदम जान लीजिए इजी है। इसको मैं प्रॉब्लम को सॉल्यूशन में पूरी वीडियो आप देखेंगे तो उसमें मिल जाएगा आपको। तो इसका पैनल मैं निकाल लेता हूँ और इस तरीके से आप भी निकालना है, आपको भी आराम से निकाल लेना बैक पैनल। उसके बाद इसके जो है स्क्रू सभी को निकालना है, स्क्रू निकाल लेना है। इसका मॉडल मैंने बताया नहीं, ओप्पो का ये 17 मॉडल है जो अभी 2024 में लॉन्च हुआ है, वही मॉडल है, नया मॉडल है। इसमें वही प्रॉब्लम आया है जो हेडफोन जैक पकड़ लिया उसको। हेडफोन ये अक्सर ये डैमेज कैसे होता है ये भी बता दूं। अक्सर ये डैमेज होता है वाटर की वजह से। अगर पानी में गिर जाता है फोन तो खराब हो जाता है। देखिए पानी में गिरा था, मैं इसको साफ कर रहा हूँ। अच्छी तरीके से साफ कर लेना है, आपको भी साफ कर लेना है। अगर आपके फोन में ऐसी कोई गड़बड़ी आती है, ऐसा कुछ खराब होता है, तो आपको पहले इसको सारे पत्ते और जो एंटीना जैक है इसको निकाल देना है और अच्छी तरीके से इसको सॉफ्ट कर लेना है। ठीक है, वॉश करने की जब वॉश करेंगे अच्छे तरीके से तो ऑटोमेटिक ये सही हो जाएगा। कहीं कहीं क्या होता है, कंपोनेंट में पानी चला जाता है तो शॉर्ट हो जाता है। तो जब हम उसको क्लीन करते हैं, साफ करते हैं, तो फिर वो प्रॉब्लम रिमूव हो जाता है। और कुछ नहीं, अगर नहीं रिमूव होता है तो क्या करना होता है, इसका हम जो है चार्जिंग बोर्ड भी चेक मतलब चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से प्रॉब्लम हटा सकते हैं अगर आपके फ़ोन में आया है। तो इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ और इसको फॉलो भी करना है आपको। अगर फॉलो नहीं करेंगे तो फ़ोन आपका ठीक नहीं होगा। तो देखिए मैं इसको वॉश कर दिया अच्छी तरीके से और फिर इसको मैं फिट करके अभी दिखा दूंगा कि ये फ़ोन मेरा सही हो गया या नहीं हुआ। इस तरीके से आप भी फ़ोन अपना ठीक कर सकते हैं अगर फ़ोन हमारा सही हो जाएगा तो देखिए ये फ़ोन तो ऑन ही था, ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। ऑन था, अच्छी तरीके से दिख नहीं रहा। चलिए वॉलपेपर थोड़ा चेंज करेंगे तभी दिखाई देगा। अभी वॉलपेपर थोड़ा देखिए चेंज हो गया। अब देखिए यहाँ पे दिख रहा है सिंबल, सिम लगा हुआ नहीं लगा हुआ है वो सिंबल दिख रहा है, लेकिन हेडफोन जो पकड़ लिया था नहीं छोड़ रहा था वो सिंबल हट गया है। एयरफोन वाला सिंबल हट गया है। अब इसको पैक कर देना और कुछ नहीं करना। ठीक है, अब ये प्रॉब्लम का जो है 100% सोल्यूशन हो गया है। इसको फिर अच्छी तरीके से फिर जिस तरीके से आप निकाले थे उसी तरीके से आप बंद कर दीजिए और सारे स्क्रू लगा कर बैक पैनल को, ठीक है, बैक पैनल को भी लगा देना है। इस वीडियो से अगर कुछ भी आपको अच्छा लगा हो, अगर मैं जितना बोला उसमें अगर कुछ गड़बड़ी लगा हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, इससे आपको कुछ फ़ायदा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस तरीके का वीडियो इस चैनल पे हमेशा आपको मिलता रहेगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।